नमस्कार दोस्तों, और मेडी अपडेट्स चैनल में आप सबका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए हमारे चैनल को नए नए वीडियो के अपडेट्स के लिए, और साथ में लगे हुए बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। दोस्तों, बहेड़ा बहुत काम का फल होता है। इसका रंग भूरा पीलापन नहीं होता है, इसका स्वाद मीठा होता है। बहेड़े का स्वभाव शीतल होता है, जबकि इसकी प्रकृति गर्म होती है। बहेड़े का सेवन मात्रा 3 ग्राम से 6 ग्राम तक ही करनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं करनी चाहिए। बहेड़ा कब्ज को दूर करने वाला होता है, भूख को बढ़ाता है, ये पित्त के दोषों को दूर करता है, सिर दर्द को दूर करता है, बवासीर को खत्म करता है, आंखों व दिमाग को स्वस्थ व शक्तिशाली बनाता है, यह कफ को भी खत्म करता है, बालों की सफेदी को मिटाता है, पेट के कीड़ों को नष्ट करता है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कब्ज और लोगों में बहेड़ा किस प्रकार फायदेमंद है। कब्ज होने पर बहेड़े के आधे पके हुए फल को पीस लेते हैं। इसे रोजाना 1-1 चम्मच की मात्रा में थोड़े से पानी से लेने से पेट की कब्ज समाप्त हो जाती है और पेट साफ हो जाता है। अगर किसी को दमा है तो बहेड़े और धतूरे के पत्ते बराबर मात्रा में लेकर पीस लें। इसे चिल्म या हुक्के में भरकर पीने से सांस और दमा के रोग में आराम मिलता है। अगर किसी को कोई सांस संबंधी बीमारी है तो बहेड़े के छिलकों का चूर्ण बनाकर बकरी के दूध में पकाएं और ठंडा होने पर शहद के साथ मिलाकर दिन में 2 बार रोगी को चटाने से सांस की बीमारी दूर हो जाती है। अगर किसी के बालों का रोग है, बाल गिर रहे हैं, तो 2 चम्मच बहेड़े के फल का चूर्ण लेकर 1 कप पानी में रात भर भिगो कर रख देते हैं और सुबह इसे बालों की जड़ में लगाते हैं। इसके 1 घंटे के बाद बालों को धो डालते हैं, इससे बालों का गिरना बंद हो जाता है। अगर किसी को दस्त लगे हुए हैं तो 2 से 5 ग्राम बहेड़े के पेड़ की छाल और 1-2 लौंग और 1 चम्मच शहद में पीसकर दिन में 3-4 बार रोगी को चटाने से दस्त बंद हो जाते हैं, या बहेड़े को भूनकर खाने से पुराने दस्त भी बंद हो जाते हैं। अगर किसी को पीलिया हो गया है तो बहेड़ा के छिलके का चूर्ण 1 चम्मच शहद के साथ सुबह शाम नियमित रूप से लेने से पीलिया का रोग दूर हो जाता है। दोस्तों, मुहांसे वगैरह हो जाते तो उसमें बहुत फायदेमंद है। इसमें मुहांसे होने पर बहेड़े के बीजों की गिरी का तेल रोजाना सोते समय मुहांसों पर लगाने से मुहांसे साफ हो जाते हैं और चेहरा भी आपका चमकने लगता है। अगर आपकी आंखों की रोशनी यानी आई साइड वीक है तो बहेड़े का छिलका और मिश्री बराबर मात्रा में मिलाकर 1 चम्मच सुबह शाम गर्म पानी से लेने से 2-3 सप्ताह में ही आंखों की रोशनी बढ़ जाती है। तो दोस्तों, ये थे बहेड़े के फायदे। आप भी अपने जीवन में और दिनचर्या में बहेड़े को शामिल करें। अगर आपको ऐसा रोग है तो जड़ से खत्म हो जाएगा। तो कैसा लगा आपको वीडियो? लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल रेमेडी अपडेट्स को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाजत दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।